मेटल जो होते हैं एसिड से अगर रिएक्ट करते हैं ये हाइड्रोजन गैस को प्रोड्यूस करते हैं। मेटल हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करते हैं जब भी ये एसिड से रिएक्ट करते हैं। देखिए हमने एक ये वॉश बोतल ली है, इसके कोर को हमने रिमूव किया है और सबसे पहले हम आपको हाइड्रोजन गैस की पॉप साउंड भी सुनाई देंगे, सुनाकर दिखलाएंगे। पॉप साउंड देखिए डियर स्टूडेंट्स, इसके लिए हमने मैग्नीशियम मेटल लिया है। मैग्नीशियम के मेटल को हम इस बोतल में डालेंगे। ये मैग्नीशियम मेटल हम बोतल में डाल रहे हैं। जैसे ही हमने मैग्नीशियम के मेटल को बोतल में डाला है, अब हम इसमें डियर स्टूडेंट्स क्या करेंगे, एसिड डालेंगे। अब हम इसमें सल्फ्यूरिक एसिड डालेंगे। जैसे ही हम सल्फ्यूरिक एसिड डालते हैं और उसको बर्न करते हैं तो ये साउंड प्रोड्यूस करेगी। देखिएगा डियर स्टूडेंट्स, ये हाइड्रोजन गैस पॉप साउंड के साथ में बर्न हो रही है।